हेलो दोस्तों, घरेलू उपचार में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, सर्दी खांसी व बुखार के लिए यह मेरा तीसरा वीडियो है। दोस्तों, हल्दी को तवे पर गर्म कर उसका धुआं सूंघने से सर्दी जल्दी ठीक हो जाती है। और आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच नमक को गर्म पानी, गर्म चाय या फिर गर्म दूध के साथ पीने से भी सर्दी खांसी जल्दी ठीक होता है। दोस्तों, अगर मेरी जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब व शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। धन्यवाद।